नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मीज में। मैं रौनक चौधरी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वोकार्ड कंपनी के ब्रोसिडेक्स सिरप के बारे में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें। तो ये है ब्रोसिडेक्स एक्सपेक्टोरेंट, जो कि है गीली खांसी के लिए। यह है हमारे पास में 100 ml, जिसकी MRP है 129 रुपीज़, मतलब करीब ये 130 रुपये का सिरप आपको मिलेगा मार्केट में, जो कि वोकार्ड कंपनी का, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि किन किन यूजेस में हम इसे लेते हैं। तो जिन लोगों को बलगम वाली खांसी आ रही है, मतलब कफ आ रहा है खांसते टाइम, सांस फूल रही है, सीने में दर्द हो रहा है, ये खांसी से रिलेटेड समस्या, ऐसी सांस फूलने में हमें इसको नहीं लेना है। जिसके बाद में जो एयरवेज हो रहे हैं, उसके अंदर कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है, कफ गाढ़ा हो रहा है, वीजिंग की समस्या हो रही है, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो रही है, तो इन सब चीज़ों में हम इसको देते हैं। अब हम इससे कंटेंट की बात करते हैं कि इसके अंदर क्या क्या कंटेंट है। तो इसमें 4 कंटेंट है: टर्बिटलिन सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुआनाफेंसिन एंड मेंथोल। ये 4 कंटेंट है। तो पहला है टर्बिटलिन सल्फेट, जो कि इसमें 1.25 mg पर 5 ml। तो ये दिया जाता है वीजिंग की समस्या, सांस लेने में तकलीफ, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, मतलब जो ब्रोंकाइटिस होता है उसमें जो हायर लेवल में हम इसको देते हैं। इसके बाद में अगला है ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि इसके अंदर है 4 mg पर 5 ml। तो ये जो एयरवेज होते हैं वो क्लॉग्ड हो जाते हैं, तो उसमें बलगम को पतला करने के लिए दिया जाता है, या कफ थिनिंग एजेंट होता है, मतलब उसको पतला करके उसको बाहर निकालता है। इसके बाद में है गुआनाफेंसिन, तो वो है इसके अंदर 50 mg पर 5 ml। तो यह दिया जाता है कफ को बाहर निकालने के लिए। जो एयरवेज होते हैं उसके अंदर कफ होता है, उसको बाहर निकालने के लिए दिया जाता है। इसके बाद में हमारे पास में है मेंथोल 2.5 mg। तो जिन लोगों को सोर थ्रोट हो जाती है या कफ इरिटेशन हो जाता है, तो उसके लिए इसमें मेंथोल डाला गया है। तो मेंथोल हमको जो टेबलेट आती है, जो गले की खराश के लिए आती है, उसमें भी देखने को मिलता है, और ये ठंडक भी देता है। तो ये सिरप बहुत ही अच्छा है। अगर आपको वेट कफ है तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये कफ बहुत सालों से मार्केट में, उसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं। और अब हम देख लेते हैं इसको कैसे लेना है। तो अगर अडल्ट है तो 10-10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं, और बच्चे हैं तो 5-5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। यह था हमारा वीडियो ब्रोसिडेक्स सिरप के ऊपर। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। थैंक यू।